ਕੇ ਲੰਬੇ ਆਪਾਂ ਜਾ ਕੇ ਸਰਹੰਦ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਕੇ 7 ਵਜੇ ਤੱਕ ਸਕੂਲ ਆ ਵਜੀਰ ਤੋਂ ਪਹੁੰਚੂਗਾ 2 ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਮਿਲਦੇ ਆਪਾਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕੈਂਪਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਓਕੇ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਬ੍ਰਦਰ। ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਚੱਲਿਆ ਮੈਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ 'ਤੇ, ਵੈਸੇ ਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਅੱਜ, ਉੱਥੇ ਗਰਮੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਈਕ ਚੱਕਣਾ ਪਿਆ ਅੱਜ, ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਬਾਈਕ ਦੀ ਰਾਈਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਦਰਸੀ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਉਹਦੀ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਲੱਡੂ ਬਾਏ ਬਾਏ ਹਾਂਜੀ ਫਿਰ ਕੇ ਵਾਲਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਅਤੇ 6:10 ਹੋ ਗਏ, ਬਸ 1.25 ਘੰਟਾ ਹੋਰ ਲੱਗਣਾ ਨਾਲਾਗੜ੍ਹ ਪਹੁੰਚਾਂਗੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੈਗਾ 40-50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੈਗਾ, ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲਓ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਪਲੈਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਸਟੇਅ ਕਰਨੀ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਟਰੈਕਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ। ਰੋਪੜ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜੀ ਇੱਥੋਂ 21 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅਤੇ ਰੋਪੜ ਤੋਂ 20 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੈਗਾ ਨਾਲਾਗੜ੍ਹ, ਮਤਲਬ 41-44 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੈਗਾ, ਮਤਲਬ ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਲੱਗਣਾ। ਦੇਖਿਓ ਓਏ ਚਲੋ ਜੀ ਮਿਲਦੇ ਜੀ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਰੋਪੜ। ਨਾਲਾਗੜ੍ਹ ਦੇ ਪਹਾੜ ਦਿਖਦੇ ਨੇ, ਮੌਸਮ ਵਧੀਆ, ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਹੈਗੀ ਪਰ ਠੰਡਾ ਮੌਸਮ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਉੱਪਰ ਹਾਈਟ 'ਤੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਾਫੀ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਮਿਲਦੇ ਜੀ ਬਸ ਗੁਰਜੀਤ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਣਾ 5 ਮਿੰਟ ਤੱਕ। ਓਕੇ ਜੀ ਟੇਕ ਕੇਅਰ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਆ ਗਏ ਗੁਰਜੀਤ ਠਾਕੁਰ, ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੈਂਪਿੰਗ ਕਰਨੇ, ਨਾਈਟ ਕੈਂਪਿੰਗ, ਜੰਗਲਾਤ ਮਹਿਕਮੇ ਦੀ ਚੈਕਿੰਗ ਕਰਨ। ਪਨੀਰ ਪਰ ਕਈ ਵਾਰ 2 ਪੈਕਟ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਇਹ ਆਂਡਾ ਪਨੀਰ ਦਾ ਫਰਕ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ 7:25, ਉਹਦੇ ਸਵਾ 7:25 ਹੋ ਗਿਆ। ਅਲਾਰਮ ਇੱਕ ਪਾ ਲਈ। ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਆਦੀ ਸ਼ਾਹ ਬੰਗਲਾ ਬੱਜੀ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਨਜ਼ਾਰੇ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਗਏ ਛੜਿਆਂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ। ਆਜ ਕਾ ਬਲੌਗ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਖਤਰਨਾਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਮ ਕਰਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾਈਟ ਕੈਂਪਿੰਗ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗ ਨਾਲਾਗੜ੍ਹ। ਜੀ ਆ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਫੁੱਫਾ ਜੀ ਕੋ ਮਿਲ ਕੇ ਆਇਆ। ਆਪ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਕਿ ਕਹਾਂ ਹਮੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਤੀ ਹੈ ਕੈਂਪਿੰਗ ਕੀ ਔਰ ਆਜ ਕੀ ਰਾਤ ਕੈਸੀ ਰਹਤੀ ਹੈ, ਆਪਕੋ ਜਾਨਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਇਸ ਬਲੌਗ ਮੇ ਬਨੇ ਰਹੀਏ। ਅਭੀ ਹਮੇ ਕੈਂਪਿੰਗ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਹਮਾਰੇ ਸਿਮਰ ਭਾਈ ਅਬ ਟੈਂਟ ਕੀ ਵਿਵਸਥਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਮੌਸਮ ਬਹੁਤ ਠੰਡਾ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਹਮਾਰਾ ਹਾਥੀ ਖੜਾ ਹੈ, ਟੈਂਟ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਬਾਈਕ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਰੱਖੀ, ਹਮਨੇ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਢੂੰਢੀ ਹੈ ਕਿ ਬਾਈਕ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਹੀ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਡ ਕੇ ਕਿਨਾਰੇ ਕਹੀਂ ਔਰ ਖੜੀ ਕਰੇਂਗੇ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕੇ ਡਰ ਰਹਿਤਾ ਹੈ। ਹਿਮਾਚਲ ਮੇ ਤਾਂ ਹੋਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੋਂ ਇਤਨਾ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ, ਆਪਕੋ ਆਪਣੀ ਸੇਫਟੀ ਖੁਦ ਦੇਖਣੀ ਚਾਹੀਏ। ਔਰ ਹਿਮਾਚਲ ਮੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੈਂਪਿੰਗ ਕਰਨੇ ਕੇ ਦੌਰਾਨ ਆਪਕੋ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨੀਚੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੇ ਕਭੀ ਟੈਂਟ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਰਸਾਤ ਕਾ ਮੌਸਮ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਭੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਤੀ ਹੈ ਔਰ ਆਪ ਪਾਣੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਫਸ ਵੀ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਖ ਕੇ ਟੈਂਟ ਲਗਾਏ।
और आप ये नीचे का नज़ारा देखिए, सराउंडिंग में लाइटें दिख रही हैं एकदम जुगनू की तरह। और हमारे सिमर भाई टेंट के साथ, इसके बाद पनीर भुर्जी बनेगी। गर्मी तो बचन लिए असि इन दूर आए हैं स्पेशल, सो तो ही कर भी सकते जी। सो तो सिमर भाई कह रहे हैं इसी में भी सकते हैं, लेकिन ये जो एडवेंचर लाइफ है इसका मज़ा ही अलग है, क्योंकि अभी इंसान ने समय में अपने लिए सुविधाएं तो बहुत तैयार कर ली हैं, लेकिन शांति जो है, शांति उन सुविधाओं से नहीं मिलती। शांति की तलाश में आपको जंगलों में ही भटकना पड़ता है, लेकिन लोग यहाँ भी शांत नहीं रहने दे रहे हैं। फोन पे फोन आ ही आ रहे हैं, और पकड़ बहुत आ रहे हैं। अभी टेंट लग चुका है, टाइम हो चुका है 8:30, अंधेरा काफी हो चुका है। अभी हम बनाने जा रहे हैं पनीर भुर्जी, और इधर भवक्कड़ बहुत आगे है। पनीर भवक्कड़ पनीर बनेगा लगता है। अंदर बैठा है। आज का ब्लॉग होने वाला है खतरनाक। आज का ब्लॉग है खतरनाक, क्योंकि आज हम आए हैं कैंपिंग करने, और बनने जा रहा है पनीर मसाला। और ये रहे हमारे सिमरनजीत जी, और ये आप बाहर देख सकते हैं बहुत ही सुनसान है, और आपको चंद्रमा दिख रहा है। दो महीने, और ये सिमर भाई जी ने तड़के की तैयारी कर दी है, इसमें डल गई है मक्खन की एक टिक्की पूरी। दूसरे पे आएगी खाना फिर तो भी कट के पा देते हैं भाजी। ये सिमर भाई जी का आदेश है कि दूसरा प्याज काट के भी डाला जाए। अभी बन रही है पनीर भुर्जी, और ये स्पेशल कुक आए हैं पटियाला से। देखिए ये हमारा टेंट लगा हुआ है, और रात का समय है, और नीचे आपको दिख नहीं रहा होगा कुछ भी अभी फिलहाल, सुबह दिखाएंगे आपको। बहुत अच्छी लोकेशन है कैंपिंग के लिए, नालागढ़ के सराउंडिंग ही ऐसी बहुत सारी जगह हैं। तो आप कभी आए तो इन चीज़ों को मिस मत कीजिएगा। और ये हमारे सिमर भाई लगे हुए कुकिंग का इंतजाम कर रहे हैं, और ये वाइल्ड लाइफ का नज़ारा जो है ये बहुत ही किस्मत वालों को ही मिलता है, सबके नसीब में ये नहीं है। ये नसीब में माचर ने करे सानू लेके नहीं गया पावड़ माचर आना ते की करिए भाई जी, दाणा पानी साडे दोनों दा सीगा, असि दोनों ही आए हां, कई दा रौला पा रहे ने सानू नहीं लेके गया, सानू क्यों लेके। अभी ये मक्खन में पनीर भुर्जी बन रही है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी स्वादिष्ट रहेगी। इसमें एक पूरा फुल अमूल बटर है, और 4-5 प्याज हैं, और टमाटर हमारे पास एक ही था, एक पता नहीं कहाँ गिर गया रास्ते में, पता नहीं छोड़ो। और आधा किलो पनीर, और यही हमारा आज रात का यही डिनर है, क्योंकि चपातियाँ तो हम लेके नहीं आए हैं, और ना ही खाने की इच्छा है इतना सब खाने के बाद। अभी टमाटर इसमें चले गए हैं ग्रेवी में, तो मिलते हैं, इसे पहले रेडी करते हैं, उसके बाद दोबारा बनाते हैं, थोड़ा दिखाते हैं आपको कैसे बनी है। थैंक यू। तो गाइस पनीर पै गया, पनीर भुर्जी रेडी हो चुकी है। आँच हमने धीमी कर दी है, और अब डालना है इसमें थोड़ा सॉस, ताकि थोड़ा फ्लेवर इसमें अच्छा आ जाए, क्योंकि जंगल में ज़्यादा मसाले तो थे नहीं, ये तो थे हमारे पास थोड़े बहुत, हमने डाल दिए। बस ज़्यादा करो मिट्टी हो। हेलो गाइस, तो अब जा रहे हैं सोने, और रात के बज रहे हैं 11,
और है जंगल के बीचों बीच, और में मंगल तो मंगल हमने कर लिया, अब जंगल ही है। नेक्स्ट ब्लॉग आपको इससे भी खतरनाक वाले मिलेंगे, तो प्लीज हिमाचल साइकिलिंग क्लब और हिमालयन रनर एंड साइकिलिंग को भी फॉलो करें, क्योंकि ये हमारा दोनों का ज्वाइंट ब्लॉग है। तो ऐसे ऐसे आपको खतरनाक ब्लॉग हम लाएंगे अगली अपनी सीरीज में। सुबह आपको झरना दिखाएंगे, बहुत अच्छा। सुबह हम जाएंगे एक झरने पे नहाने, जो सिमर भाई का काफी दिनों से उसकी कर कह रहे थे मेरे को झरने पे नहाओ, हाँ महीनों से लॉकडाउन से ये बलजीत हमारे उंगलीबाजी कर रहा है। अकेला चला जाता था लॉकडाउन में, तो हमारे को उंगल लगाता था। तो अभी से कल लेके जाएंगे झरने पे, तो अभी रात काफी हो गई है, तो गुड नाइट, मिलते हैं अभी सुबह आपको, बाय बाय। ओके ब्रो, टेक केयर। गुड मॉर्निंग गाइस, तो हो चुकी है सुबह और हम जाने वाले हैं अभी नेक्स्ट मिशन पे, जो है बागनाथ का मंदिर। मंदिर टॉप पे जाएंगे, बिल्कुल ऊपर। ये है हमारा समुंदर। यहाँ पे हमारे साथी रात 150 बंदा इकट्ठा हुआ था, अब साले सो गए हैं। ट्रेन ट्रेन करेगा, देख साले हवा कर रहे हैं, रात 1:30-2 बजे तक डड्डू टो टो करेंगे। तो रात मच्छरों ने भी लहू पिया हमारा। मच्छर कभी टेंट खोल दे करिए, कभी बंद कर दे करिए, क्योंकि गर्मी ह्यूमिडिटी बहुत है। हम सवेरे हवा लगी है, तो पूरा वेदर रिपोर्ट है। हवा हजे भी बिल्कुल नहीं हैगी, मौसम ठंडा है, धुंध पूरी हुई पी है, लगता स्नो पेगी। स्नोफॉल होने वाला है। तो बाकी जल्दी जल्दी देखे, आधे घंटे तक ऊपर जाएंगे। पठानी हमारे लिए ले गया परौंठे और दही, और हमारे पास पड़े रात का पनीर, उसको गर्म करेंगे। ये हमारी धन्नो खड़ी है, धन्नो की कह रही है झोटा ही खड़ा है, धन्नो का घरे खड़ी है, ये झोटा खड़ा है। रात फिर इस आए हैं, कैंपी का मूड सी, मैं चलो इनकी बाइक पर करिए, साइकिल तो गर्मी बहुत सी। ये बुजी भाई सवेरे 4 बजे लगे पे ने, हूँ तक उन्होंने बाहों पूरी आकड़ चुकी ने, तो थोन एक बार फिर करके दिखाएंगे। जय भोलेनाथ, ये यस कम ऑन पुल। ओके ओके जी, टेक केयर। हेलो दोस्तों, तो अब हो चुकी है सुबह और हम छोड़ने वाले हैं इस जगह को, और पीछे देख सकते हो आप जहाँ हम रात रुके थे, एक इसमें से मेंढकों की काफी आवाजें आ रही थी, अजीबोगरीब टाइप की। और ये नीचे का व्यू, वो टॉप पे हम अभी जाएंगे, वहाँ एक अच्छा मंदिर है, उसको देखने के बाद फिर हम कहीं और की रुक करेंगे। यहाँ हम रात स्टे करी थी। चलो गाइस, मिलते हैं आपको नेक्स्ट जगह पे, थैंक यू। चीड़ के पेड़ हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं अभी। तो आज हमारा प्लान होगा वो चरना वाटरफॉल है, वहाँ पे हमने नहाना है। टिक टिक सीक्रेट सीक्रेट। तो नहीं फटी था, फटी नहीं है, ये सेंसर है, स्लीव है, ये ऐसी रहती है। हाँ, ये जो सलेंसर पटाखा नहीं बोलता था ना, नॉन पोल्यूशन गड्डी सिस्टम है जी, BS5। ये क्या चीज है, जॉइंट है, ये तो लॉक लगा है, वो मुझे लग रहा है इधर बैंड हो रहा है। बड़े टाइम पास सफर किया बाइक का, पिट्ठ अकड़ गई। इस जगह साइकिल से ठीक रहने, साइकिल वाले बंदे अभी गरीब बंदे, जिन्हें ये खर्चा होना है, इन्हें तो पूरा हिमाचल घूम लेंगे। मिलते हैं जी ब्रेक के बाद, अब हम जाएंगे ऊपर
और ये चली दूंगी नीचे। क्या बात है। जंगल में है तो काफ़ी संघना जंगल है जी, और आगे 10 किलोमीटर बाद थोड़ी थोड़ी स्लोप दिखेगी हमको, तो देखते हैं, लेट्स सी। स्लोप देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, हिमालयन साइकिलिंग एंड रनर एंड हिमाचल साइकिलिंग क्लब। तो मजीद पाजी अभी सुबह सुबह ट्रैकिंग पे जा रहे हैं ऊपर, यहाँ एक मंदिर है बाबा अलगनाथ जी का, तो उसे एक्सप्लोर करने आज निकले हैं सुबह सुबह। और सीधी चढ़ाई आप देख रहे होंगे सामने, और चील के पेड़ों के बीच से निकलते हुए। अभी सिमर भाई यहाँ प्रोजेक्ट के बारे में पूछ रहे थे क्या है, ये भरे हुए हैं कुपियाँ प्रोजेक्ट से। चलो सिमर भाई आ जाओ, 8 किलोमीटर ट्रैकिंग है और सीधी चढ़ाई है गांव बड़ी। I'm falling for you, you're stuck in my mind just all the time, I'm falling for you and tell me। सो ट्रैकिंग काफी लंबी है जी, ऊपर टॉप पे मंदिर पाकनाथ जी का, जंगल बहुत संघना, जंगली जानवर बहुत आ रहे, इसी करके रात में नहीं आए, जा रहे हैं। सो लोकेशन भी बहुत बढ़िया, ह्यूमिडिटी थोड़ी वध रही है क्योंकि सूरज विराजमान हो रहे हैं ऊपर, तो अस भी अपनी तह दिलो चलते जा रहे हैं हौली हौली, क्योंकि इतने कोई ट्रैकिंग नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, सीधे पत्थर हाथ हथ पा के जाना पैदा। सो ध्यान ना जाओ जो किसी ने जाना, थानू डिस्क्रिप्शन इसका मैप भेज देंगे, सारी डिटेल भेजा। तो इतने खजूर बहुत ने, तो थापर भाई ने यही कहना चाहना भी जो खजूर भाई सड़क तो ना पट्टी, इतों वादू पट्ट के लाओ, बलजीत भाई खजूर तोड़न लगे ने, ध्यान ना कंडे बहुत ने भाई। मैं तो पहले ही बोला था भाई, ये हिमाचल खजूर जल्दी ठीक है ना, फिलहाल ये खाती जान फिलहाल लगे भाई, जाओ मतलब ठीक खाइए हिमाचल पार्क। After, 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 after,
हम जा रहे हैं लूनस भैरों टेंपल की तरफ। ये बहुत बड़ा स्टैचू हमने खोजा था एक बार, समर भाई को इसको भी कवर करते हुए जाएंगे। इस बार मैं मिस कर गया था, साइकिल पे आना था। हाँ, तो इस बार बाइक पे आया। बाइक पे उस स्टैचू को दोबारा हम निष्कर्ष करने जा रहे हैं। तो थापर भी साडा पैरो का पटियाले दा, एक इधरला पैरो हिमाचल दा पटियाले दा। हमारे सिमर भाई पीछे आ रहे हैं, कैमरे के लेंस पे पानी आ गया थोड़ा घास में घुसने की वजह से। ये आम का पेड़ है और बहुत ही आम लगे हुए हैं, और एक आम मिल भी गया है गिरा हुआ, बिल्कुल लाल आम देखो। बहुत ऐसे ऐसे आम, बहुत ये देखो जी, बहुत ही बढ़िया आम बने, छोटे छोटे आड़ू टाइप, सो देसी आम पहाड़ी, बहुत सारे लगे हुए ने। असी उपर जाना, उत्थे हैगा भैरवनाथ जी का मंदिर, मूर्ति है उन्होंने, मंदिर नहीं। आम बहुत मिठा है, बहुत ज़्यादा। असी आए हैं राम शहर के फोर्ट में, जो काफ़ी पुराना है, 11 साल पुराना पुराना वैसे काफ़ी, हमने रेस्टोरेंट तब्दील हो चुके हैं, काफ़ी वधी चीज़ें ने देखने नालागढ़ 50-60 किलोमीटर दे रहे, काफ़ी कुछ है। की कहते हैं रेस्टोरेंट, चलो ऊपर रेस्टोरेंट। अब जाना है रेस्टोरेंट में। ओ बजीर भाई पटियाला, मिस्टर मिस्टर दिनेश गुप्ता उन्हें पटियाला डोनेट किया। आ रहे हैं अमरूद गिरे पे ने काफी रिपोर्ट पहुंच चुके हैं और ब्रेकफास्ट का इंतजार हो रहा है, और सर्विस थोड़ा स्लो है लगता है क्योंकि अभी तक मीनू देख के गया, वापस आया नहीं बंदा। ये नहीं, खजूर का पेड़ काफ़ी वधिया खजूर लगी, इन्हें थोड़ी पकड़ वाली है बस, हरे रेड हो गए, काली बनी है, तो खा सकते हैं। श्री राम शहर ट्रैक उपर गिरे नहीं जाता, पुरानी जगह है, सो वधिया। जो नालागढ़ आओ तो राम शहर किला जरूर आओ, वही चीज़ है देखने, फैमिली लिए पॉइंट है। ओके तो रूम ले, ओके अगर रूम्स अवेलेबल नहीं थे।
101 तो लैके 2 जाने से पहले ही बाथरूम में डल गया, बढ़ गया अंदर। ये देखिए ये पठानी है जो सच पास 2 करके आया है, दो बार करके आया ना, एक बार एक नीचे फिर दो। अच्छा नेक्स्ट मार्च है ना बैंक। मेरे 4 तार नहीं, 4 लाई है तार तेरे को। बलजीत ठाकुर भाई मोटापा पूरा पठानी भाई कहना प्रो प्रो राइडर ने 2 सच पा जाए है, 2 असि भी हम स्नो तो आए हैं, स्नो बहुत घट गई उ बहुत घट पी है स्नो इस बार। चलो मिलते ही ओके बाबा है, इन्हें खा ली असि बहुत भुख लगी है। हाँ जी भाजी की आ रहे, हाँ आप पठाने भाई की गाड़ी में बैठ गए हैं। बाबा जी अपनी हैंड ब्रेक नीचे कर लो और स्नो का टाइम हो चुका है, स्नो करने वाली है, बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। झरने पर तो काफी टाइम बाद 6 बाद इन्होंने झरने तक आए हैं। ये सानू अग लाते रहे ने कल जा जाके, हम साड़ी बारी आई है, बारिश हो गई है इस करके पानी देखो शायद ही साफ हो, मिट्टी वाला होगा शायद, तो ब्यूटी जी होंगी है वो खत्म हो जाती पानी की। बाकी देख रहे हैं ट्रैक बहुत सोहना है ऐदा पठाने साहब, ट्रैकिंग जंगल की काफी हो रही है, सो काफी बढ़िया लग रहा है, व्यू बहुत सोहना है इस झरने का, बहुत ही सोहनी गैलरी है वैली है। अगे अगे थोड़ा दिखाने झरने का व्यू 1 बाद। ओके टेक केयर बाय बाय जी। स्लाइडिंग हो चुकी है काफ़ी, उधर काफ़ी स्लाइडिंग हो चुकी है बारिश करके, तो काफ़ी केयर नाल चलना पैदा, तो आओ वैसे थोड़ा डिस्क्रिप्शन डिटेल भेजूंगा सारी कितने है ये। वो देखो अगे भी स्लाइडिंग हो चुकी है, केयरिंग चलना पैदा क्योंकि पता कितों पत्थर आए भाई। सुनो कदों पैंती उरे, चलो कोई तुम अगे दस दें बलजीत भाई जी, सुनो कि टाइम कि महीने पैंती उरे, बस 15 दिन ही पैंती है बस, सुनो ज्यादा नहीं पैंती, थोड़ा रिस्की है।
सो मंजिल आई गई और झरना आई गया जिसकी सानू वेट सी। सो बहुत ही सोहना झरना है, काफ़ी बारिश भी हो चुकी है, होनी आई है बारिश हुई है। थे जाके दिखाने क्या बात है, देखिए कुंड बने नीचे, कुंड नीचे है ना बने, है ना रास्ता अच्छा उधर जाना पैया। ओके नीचे जाना पैना। ओके इस कुंड लगे मंदिर है छोटा जा, ये नहीं पता पर भोलेनाथ था छोटा मंदिर है। सो यदि रिस्पेक्ट करो जगह ये चरना उम्मीद करके पानी थोड़ा साफ नहीं है। तो अगे देखो नहाने हम शहर के उदे साढ़े पठानी साहब कि आओ नहाइए आओ नहाइए। सो फुल इंजॉय हो रहा है, बलजीत भाई आ रहे भाजी देखो पानी की गहराई देख के ही छाल मारनी चाहिए है। सो यही सियाणप है सैंड से बह के नहा लो ठीक है, नहीं सैंड से बह के नहा लो, बारिश पैन लग गई है फुल इंजॉय है, टेंशन नहीं लैनी है, पानी आंदा आंदे आंदे क्यों भाई पठाने साहब बिल्कुल जी बिल्कुल असि ढासा ला के बह गए हाँ ਬਾਤਾਂ ਰੋਣਾਂਗੇ ਸੇਰੀ ਜਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਹੈਗੇ ਪਾਣੀ ਪਰੋ ਜਾਊਗਾ ਅਸੀਂ ਬਗੜਾਵਾਂਗੇ ਪਾਣੀ ਉਹ ਫਲੋ ਹੋਏਗਾ ਬੱਤ ਬਾਅਦ ਹੈ ਬੈਜ ਪਾਲਾ ਮੋਬਾਈਲ ਬੱਤ ਉਹ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਹੀ ਪਾਓ ਮੋਬਾਈਲ ਤਾਂ ਬੈਜ ਪਾਲਾ ਤੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪਾਲਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਉਹ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਬਾਤ ਨੂੰ ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੂਫ ਹੈ ਕੱਲਾ ਕਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਭਾਜੀ ਉਹ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਆ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਕਰਨੇ ਥੱਲੇ ਗੋਡਾ ਲੱਗਿਆ ਪੱਥਰ ਦੇ ਫਿਰ ਪੰਗਾ ਪੈਣਾ ਤਿੱਖੇ ਨੇ। ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਫੁੱਲ ਨਜ਼ਾਰੇ ਚਾਰ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਹਸਪਤਾਲ ਬਾਰਿਸ਼ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਚਲੋ ਬਾਈ ਆ ਗਿਆ ਉੱਚਾ ਵੀਰ ਉੱਚਾ ਵੀਰ ਹੋ ਸਵੇਰ ਦਾ ਮੀਂਹ ਸੀਗਾ ਹੁਣ ਮੀਂਹ ਤੇਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਾਰੇ ਫੁੱਲ ਨੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੱਪੜੇ ਗਿੱਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਬੂਟ ਗਿੱਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋਣ ਤੋਂ ਇੱਧਰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਅੱਖ ਲਵੇ ਤਾਂ ਘਰੇ ਬਣਨਾ ਹੈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪਠਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਵੀ ਘਰੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਲਾਈਏ ਫਿਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਾਈਏ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗ੍ਰੈਬ ਦਿਖਾਉਣੇ ਆ ਜੋ ਅਸੀਂ ਫੜਿਆ ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਗ੍ਰੈਬ ਦੇਖੋ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਹੈ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਖੋਲ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਵੱਢ ਰਿਹਾ ਇੰਨੇ ਕੇ ਆਰੀ ਲੱਗੀ ਨੇ ਇਹਦੇ ਲੈ ਭਾਈ ਏਦਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੈਟਫਿਸ਼ ਸੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਟੱਕਰੀ ਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਦਿਓ ਛੱਡ ਦਿਓ ਛੱਡ ਦਿਓ ਫੜਾ ਦਿਓ ਆਹ ਦੇਖੋ ਗ੍ਰੈਬ ਚਲੋ ਬਾਕੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਓਕੇ I'm not afraid of the dark.
ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਆ ਵਾਟਰਫਾਲ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਵਾਪਸ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬਸ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣਾ 1:30 ਵੱਜ ਗਿਆ ਤੇ 2:30 3 ਵਜੇ ਮੈਂ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਉਰੋਂ 5-6 ਵਜੇ ਮੈਂ ਘਰੇ ਸੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਰਾਤ ਕੈਂਪਿੰਗ ਵੀ ਵਧੀਆ ਰਹੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉੱਪਰ ਓਕੇ ਜੀ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਆਵਾਂਗੇ ਦੁਬਾਰਾ ਫਾਲ 'ਚ ਇਸ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਮੌਸਮ ਹੋਊਗਾ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਆ ਭਾਅ ਜੀ ਫਿਰ ਵਧੀਆ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਓਕੇ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਜਦ ਤੱਕ ਜੁੜੇ ਰਹੀਏ ਹਮਾਰੇ ਚੈਨਲ ਕੇ ਸਾਥ ਤੋ ਹਮ ਮਿਲਤੇ ਹੈ ਆਗੇ ਬ੍ਰੇਕ ਕੇ ਬਾਅਦ ਬਾਏ ਬਾਏ ਤੀਰ ਲੁੱਚਾ ਪੀਰ ਮੈਂ ਮਜੀਟੋ ਮੈਂਗੋ ਪੀ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਪਠਾਨੀ ਅਗਰ ਰੱਖਾ ਡਰਿੰਕ ਔਰ ਅਭੀ ਅਭੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਸ਼ੂਟ ਕਰਨਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਯਹਾਂ ਹੁਆ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਇਸ ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਹਾਥ ਹੈ ਧਿਆਨ ਸੇ ਦੇਖੀਏ ਦੇਖੀਏ ਗੌਰ ਸੇ ਇਸ ਸ਼ਖਸ ਕੋ मैंगो शेक पी के वापस जा रहे हैं और दूसरे उड़ता तीर लुच्चा पीर प्रो राइडर पठानिया जी आ गए हैं अब हो रही है स्पाई मैंगो शेक का थोड़ा विस्तार पड़ गया है पूरा पठानी जी ने पूरा साफ कर दिया है मैंगो शेक उसके बाद मैंगो शेक पिएंगे हाँ जी की हाल है फ्रेंड्स तो मैं नालागढ़ तो निकल लग्या 3:15 हो गए तो नैक्सट टाइम नैक्सट मंथ आवेंगे मैं तो बलविंदर तो फिर नवा रूट लैके आवेंगे नवी नवी चीज़ा तो नवे नवे झादे तुम दिखावे तो मिलते जी फिर जुड़े रहो साडे चैनल नाल ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ ਓਕੇ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਬਾਏ ਬਾਏ ਚੈਨਲ ਆ ਓਕੇ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਬਾਏ ਬਾਏ